Welcome to the next part of what we have discussed on 19th. That means last Thursday we discussed about the first four stanzas of Solitary Reaper, the poem by Wordsworth, and today is the remaining part. That means from 5, 6, 7, 8. The remaining four stanzas will be discussed today, and let me discuss what you are going on to get today. You will have the answer the previous classes questions that has been given you as a home task. Thereafter you will get the summary of the last four stanzas discussed in the class, then the new four stanzas that you are going on to read for today, and then again summary and some question answer activities and home task. This is simply the outline that we are going on to have today. So without taking much of your time or without discussing more in details, let us discuss the things that we have to go or deal in today. Thank you. Let us start with previous class homework. As you can see, deep and wide denotes the word meant for the valley. Means herein you will have to say that deep and wide denotes the word meant for the valley. Valley pai is deep or wide pai jo single word use hichi poem re se word ta kon. That is, if you find it out, profound. Profound is the word that has been used. Deep and wide denotes the word profound meant for the valley. The word profound has been used for the for valley. उपत्यका ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର ହେଇଥିବା ଶବ୍ଦଟା ହେଲା ଗଭୀର ଉପତ୍ୟକା जो profound, that means deep and wide. Alone discords and binds the grain. Alone discords and binds. Alone discords and binds the. Alone discords and binds the grain. The alone, the solitary reaper, cords and binds the grain. Then days rest or are resting in the shady haunt. The group of tired travelers. The phrase shady haunt implies a place of coolness regularly visited. The soothing means comforting. The soothing means comforting notes or songs of the nightingale provides peace and joy to the tired travelers in the desert. So when does the cuckoo sing? The cuckoo sings in spring. What other singers does the poet remember while listening to the Solitary Reaper's song? What other singers does the poet remember while listening to the Solitary Reaper's song? को दुई जन चढ़ेंकर आउ म्यूजिक what other singers does the poet remember? को दीटा poet माने singer को से remember करूचंती poet जेतबेले सुनुचंती Solitary Reaper रो song तेणु उत्तरटी कोन हबो दीटा जो बार्ड को हैतला the nightingale and the cuckoo. What does the phrase ambully mean? जेमति म कहितली एटा आजिरो ये रे अछि. What does the phrase ambully ordinary song, right? Who does the young girl in the poem the Solitary Reaper stand for? The Solitary Reaper. The Solitary Reaper. Next, what does the phrase farthest habits imply in the poem Solitary Reaper? Farthest habit कहले हमें कौन बुझिबा? Solitary Reaper poem रे जो word farthest habits व्यवहार हेची तारो meaning कौन? The most remote group of islands lying to the northwest of Scotland. Okay. Now, as I told you, this is now the summary of the things that we have discussed in our last class. Stanza 1. This is a project version of the poem or the stanza. जोटा में कविता रे पढ़िले तारो प्रोज रे जाकू करले एमती हे परिबा. While passing through the highlands of Scotland, the poet sees a young girl reaping and singing alone. He tells the passers-by to stop there and enjoy the music, or go away slowly without disturbing her. That was the first stanza.
Stanza 2. She cords and binds the grain. She cords and binds the grain alone. And also singing a sad song. The whole deep wide valley was overflowed with the reaper's song. Stanza 3, as the poet compared with two of the representative bards. So stanza 3 is for nightingale. So the melodious song, melodious means जो सुंदर संगीत संगीतमय, the song, the melodious, sweet, जो सुंदर स्वर, जो music, the melodious song of the girl is sweeter than that of a nightingale who sings pleasant songs to the welcomes notes ଲେଖା ହେଇଛି, the sings pleasant songs to the tired weary band of travelers ଥିଲା, tired travelers in the cool and shady places of the Arabian sands. The hearts of the tired travelers are filled with joy to hear the nightingale's welcome notes. Again, welcome notes कहले pleasant songs कहवा. But the girl's song, कवि कहउचंती, but the poet is saying that the girl's song surpasses, overcomes, अतिक्रम करिजिबा, surpasses the bird's song in sweetness. अर्थात झियर गीतर मिठास नाइटिंगेल रो गीतर मिठास टू अधिक थिला. Stanza 4, again about the cuckoo bird, another representative bird. The sweet voice of the cuckoo in spring is no doubt heart touching, but the voice of the girl is more thrilling, more pleasing than that of the cuckoo, which breaks the silence of the sea among the very far group of islands. Farthest Hebrides जोड़ा लिखा है इसे सेटा very far group of islands. I think you got a clear idea of the last 4 stanzas that has been discussed in the last Thursday. Now today's paragraphs, today's stanzas. Will no one tell me? Will no one tell me what she sings? Perhaps the plaintive numbers flow for old, unhappy, far off things and battles long ago. Will no one tell me? For this particular phrase, no one tell me, we can say that there were no other passerby who could answer the poet's question. So, will no one tell me what she sings? Means the poet is not in a position to understand the language of the solitary reaper. The girl is singing, the sweet music is appealing to the poet. Poet से गीत से झीर गीतटी शुणुचंती, से सुंदर म्यूजिक, से सुंदर स्वर, से गीतर स्वर कवि को अभिभूत करुछि, कवि मुग्ध हो जाउचंती, एवं किंतु से कोन गाउची, व्हाट इज द लिरिक ऑफ द सॉन्ग, से गीतर कथाटी कोन अछि, तब भीतर से जो लाइन्स, से गीतर से लाइन्स को से बुझी परनांती, से पचारुचंती, विल नो वन टेल मी व्हाट शी सिंग्स, से झीटी कोन गाउची, केही जण मते कहबो कि किंतु नो वन रो यूज रे हमको सजेस्ट या मिलिबो जे कोन अछि ना, आउ केही सेमती आंसर दवा पई वे तो कहीं ना, जो माने जाउचंती से माने कविंकर क्वेश्चन को बुझु न थाई पारंती, बट विल नो वन टेल मी व्हाट शी सिंग्स, से कोन गाउची से झियोटी, कवि से कथाटी बुझु नाती. परहैप्स द प्लेंटिव नंबर स्टैंड्स फॉर द सैड सॉन्ग, जो सैड म्यूजिक, जो सुंदर द करुण स्वर गीतटी से गाउची से झियोटी, जोटा फ्लो बोली कहउचंती. परहैप्स द प्लेंटिव नंबर्स फ्लो फॉर ओल्ड, अनहैप्पी, फार ऑफ थिंग्स एंड बैटल्स लॉन्ग एगो. लॉन्ग एगो बहुत वर्ष पूर्वे, बहुत पुराना, वेरी far of things. Perhaps is a difficult words for you people, is that perhaps कहले कौन, संभवतः, maybe. Plaintive numbers, sad music, जो song से झोटी गाउची. Then battles, wars. And far off कहले very old. So will no one tell me what she sings? केही जने दया करी कहिबे कि से झोटी कौन गाउची. Perhaps the plaintive numbers flow for old, unhappy, far off things, gone away days. Battles are now no more, battles are fought nowadays like those days. That is why the poet perhaps uses the term that as it is a sad music, perhaps the girl is singing about some old unhappy things that has happened with her long ago. Or is it some more humble lay, or is it, again another possibility the poet is giving, that or is it some more humble lay, हुए तो किसी पुराना humble lay, ordinary song, साधारण दैनंदिन जीवन रे घटुथुबा किसी साधारण घटना से गाउची बा से झोटी से बाबद रे गाउची. Or is it some more humble lay, familiar matter of today, some natural sorrow, loss or pain that has been or may be again. Or
और आ गोटे संभावना से गोटे संभावना देले से झीटी पुराणा बीती जाइथिबा विगत दिनर कोनोसी युद्ध बा वार संपर्क रे कोनोसी गीतटीए दुखद गीतटीए गाउथाई पारे जेतु से बुझु नांती से गीतर लैंग्वेज कोन अछि सो आ गोटे पॉसिबिलिटीज कभी एठी दउचंती हम मन पई जे और इज इट सम मोर अम्बुले किछ गोटे ऑर्डिनरी सॉन्ग अछि फेमिलियर हला परिचित कमन नोन फेमिलियर मैटर कौन गोटे साधारण घटना सबुदिनिया घटना परिचित घटना दैनंदिन जीवन में आम अनुभूति आणुवा घटना ऑफ टुडे सम नेचुरल सरो कौन गोटे प्राकृतिक दुख जमी क्या जन को हरईदबा निजर भल माने प्रिय मनीष को हरईबा बा किसी गोटे प्रिय जिनस को हरईबा एमतीका कथा भी पारे सम नेचुरल सरो लॉस और पेन किसी गोटे हरईबार दुख बा कौन गोटे जंत्रणा दैट हैज बीन जोटा से झील सहित घटुची दैट हैज बीन और मे बी अगेन हुए तो आउरी आगु को भी घटी पारे एमती गोटे कथा कवि अनुमान करूछंती ये पॉएटनर गेस पॉएट प्रैक्टिकली कौन होची असुविधाटी हला पॉएट निजे को से बुझु नांती तेणु से प्रथम स्टांजर जो 5 नंबर स्टांजर से पचारुछंती जे विल नो वन टेल मी व्हाट सी सिंग्स अर्थात से झियोटी जो गाउची से कोन गीत गाउची जेतु से बुझु नांती तेणु से सजेशन टे करूछंती हुए तो कोनसे गोटे पुराना दिन रो युद्ध ओल्ड अनहैप्पी थिंग्स बा गोटे कोनसी दुखद घटनार कथा से गाउथाई पारे आमे बुझिबा इठी से म्यूजिक टा खूब बेसी अपीलिंग अच्छी खूब बेसी हार्ट टचिंग अच्छी कारण से करुण स्वर अच्छी दुखद स्वर अच्छी कवि से मुग्ध हो जाउछंती अटकी जाउछंती से गीतर माने जो धुन बा जो स्वर अच्छी बा जो म्यूजिक अच्छी जो म्यूजिक अच्छी जो ट्यूनिंग अच्छी से ट्यूनिंग कवि को मुग्ध करुच्ची अभिभूत करुच्ची किंतु कवि जदि बुझी पारंते से लिरिक्स को लाइन्स लिखाई को कथा से गाउची ताले आउ टिके सुंदर होंता आउ टिके अधिक बुझी पारंते से एभला संभावनाटी दउछंती आसीबा बे नेक्स्ट स्टांजा को whatever the theme देखो ये कवि कहते जेहेतु से दुटा संभावना देखे तो ये दुटा संभावना आम बुझा जे से झीवर भाषा बुझुवा लोक वे तो आउ कहीं सेठी नाहंती तेणु कवि कहते व्हाटएवर सेठी जो इन्वर्टेड कमारे अच्छी व्हाट ई परे ई स्टैंड्स फॉर व्हाटएवर द थीम द मेडेन सैंग मेडेन ला से जो झीटी एकुटिया झीटी ये वर्ड यूज होती व्हाटएवर द थीम द मेडेन सैंग as if सत्य जेमती as if her song could have no ending I saw her singing at her work and over the sickle bending whatever the theme the maiden sang so whatever theme कहले से जहाँ भी हो जो थीम रे गाओ जो विषय वस्तु को लेकर गाओ जहाँ ऊपर से गीतटी गाउची गाओ whatever the theme the maiden sang as if सत्य जेमती her song से जो झीवर गीत could have no ending सत्य जेमती से गीतटी असरंती अच्छी no ending असरंती के सरू नहीं तमन आई सॉ हर सिंगिंग एट हर वर्क मु देखिली से झील को आई सॉ हर मु देखिली से झील को आई सॉ हर सिंगिंग एट हर वर्क जेतोले से काम करूची एकुटिया एवं गीत गाउची गीत गाइबा एवं काम करबा एका संगे चलथिला एंड ओवर द सिकल सिकल हला दा जोथिरे हमें धान किंबा घास जो काटिया पे जो प्रश्न चिन्ह भलिया जो यंत्रटी व्यवहार करा जाय सेटा दा एवं इठी इठिकर टिपिकल लैंग्वेज रे से अछि दाई बा से पे हमें कहूछु सेटा होय तो से दा शब्द रु आस्थाई पारे लोकल ये एंड ओवर द सिकल बेंडिंग अर्थात जो आम दारे काटुचु ठिया नुहे टिके नई गला भाया नईची से काटुची बोली आम कहीपर सो व्हाट एवर द थीम से सब्जेक्ट मैटर जहाँ था थीम कहले विषय वस्तु से जो कविता मान से जो गीतटी गाउची जेहेतु कवि बुझुना से गीतटी कौन से कहते से जो विषय वस्तु हो कि से गीतर स्वर एत सुंदर जे सते जमी गीतर अंत ना कवि को बेसी समय से अटकी पारे ना कवि निज कम जीवे से कहते एज इफ हर सॉन्ग कुड हैव नो एंडिंग आई सॉ हर मुझे देखिली आई सॉ हर सिंगिंग एट हर वर्क निजे जो कम करुँचे से गीतटी गाँची मुझे देखिली एंड ओवर द सिकिल बेंडिंग सिकिल है दा जमी कहली प्रश्न चिन्ह भाया से जो टूल बा मेसिनरी पार्ट जहाँ को कहवा गोटे कौन सरल जंत्र जहाँ लोक मन को घास काटापी पैडी आम जमी मीनिंग लिखाई आम लिखीचु देख ए टूल फॉर कटिंग ग्रास और पैडी पैडी है धान धान काटापी विशेष कर घास काटापी चाषी मैंने लोक मैंने व्यवहार करुवा टूल बा जंत्र दा जहाँ को कौच आम लोकल भाषा सो तापर नेक्स्ट देख आई लिसेंड शुणिली आई लिसेंड मोशनलेस मोशन गति मोशनलेस विदाउट एनी मोशन गति न करी विदाउट एनी मूवमेंट आई लिसेंड मोशनलेस एंड स्टिल कवि एते मात्रा अभिभूत हेले से गीत शुणिकी स्थिर भाव से ठिया हो गले जो जीवार थिला से अटकी गले आउ टिके सुनिया चाहिए से झीर गीत तेब से कहउचंती आई लिसेंड मोशनलेस एंड स्टिल एंड एज आई माउंटेड ऑफ
mounted up, climbed up. Mounted it V2 form रे अछि, as I mounted up the hill. कवि निज काम रे जिबार अछि एवं से अटकी परिबे नै बेसी समय, तेणु से कहउछन्ती as I mounted up the hill, I listened motionless, अर्थात किछि समय पई कवि से गीतर से झियर गीतर जो सुंदरता जो मिठास से हार्ट टचिंग जो थिला तांगर से प्लेजेंट सॉन्ग रो म्यूजिक से म्यूजिक सुनिकरी से स्थिर भाव में अटकी गले मोशनलेस माने तांगर जो चालिबा थिला से चालिबा के अटकिले एवं स्थिर होइकरी ठिया होइकरी से सुनिले जाय माउंटेड ऑफ द हिल एवं माउंटेड हला क्लाइंब तो से जिबे माने हिल पार होइकरी जिबे समग्र उपत्यका हिल रो जो पाददेश बा पहाड़ रो जो पाददेश रे जो खेत अछि से खेत भितर से झियोटी एकुटिया काम करूची एवं गीत गाउची से गीतर सौंदर्य रे बा गीतर जो स्वर रे मिठास रे कवि मुग्ध हो जाउछन्ती से अटकी से शुणुंट कि बेस समय से अटकी पारे निज कम जावाक पड़ो से कहते एज आई माउंटेड ऑफ द हिल जमती मते जीवार थिला जमती मु गली से द म्यूजिक इन माय हार्ट मो हृदय रे द म्यूजिक से गीतर स्वर से गीतर से जो हाइलैंड लास जो गाउथला से दिन से करुण स्वर गीत द म्यूजिक इन माय हार्ट आई बोर मीन्स आई कैरिड एटा पुनी V2 फॉर्म रे अछि बियर भार बहन करिक नबा निज सांगे नै करी जिबा सो आई कैरिड दैट म्यूजिक लॉन्ग आफ्टर इट वाज हार्ड नो मोर पहाड़ जो आरपटू से पलाउंट उच्च हाइलैंड रे जाउछन्ती तेणु आरपटू जो पलाउंट उच्च जगह खेतरू जो रास्ता टी स्लोपिंग भाया माने ऊपर पटू जो उठाणी अच्छी तो उठाणी पार हो गला कवि को से गीतटी शुणा जाऊ ना किंतु हृदय से गीतटी से स्वरटी से सुंदर स्वरटी से झीर सुंदर स्वरटी प्रतिध्वनित होड होने लॉन्ग आफ्टर इट वाज हार्ड नो मोर अर्थात से गीतर जो मिठा से गीतर जो सुंदर स्वर कवि हृदय रे एबे भी स्पंदित होउची कवि को एबे भी लागुची सत्य जमते से गीतटी से शुणुचंती माने गोटे साधारण झीर शस्य कटाड़ी एकुटिया शस्य कटाड़ी झीर गीतटी केते मात्रा रे मुग्ध करि पारे आमे तार गोटे छोटिया एग्जांपल एठी पाइबा ए कवितारे आमे गोटे साधारण कथा कहि परिबा जे कवि माने कोन करि पारंती देखो गोटे लाइन रे सरले आमे ए पोएम को सार दे परिबा जने कवि जाउचंती गोटे रास्ता रे पहाड़िया रास्ता अछि पहाड़ जो रास्ता जाउचंती रास्तार साइड रे खेत अछि एवं तांगु गोटे उठाणी जगह पार होकर आरपट को जीवार अच्छे से रास्तार से जीवा भितर पहुंचले बेलू से रास्ता पाखापाखि पहुंचला बेलू से खेत पाखापाखि पहुंचला बेलू से शुणुचंती जे गोटे गीतर स्वर शुणा जाउछे कान रे बाजुची एवं से चारिडे आखि बुलेकी देखुचंती जे एकुटिया गोटे झियो ठिया हेची अधा नोईकरी बेंडिंग करिकरी से काटुची धान बा शस्य अमल करुची एवं से जेहेतु समग्र उपत्यका समग्र से जो खेत जेतिक अच्छी से एकुटिया अच्छी तार एकुटियापण को काटिया से गोटे गीत गाउची गोटे दुखद स्वर गीतटी गाउची से गीतटी एते अपीलिंग एते हार्ट टचिंग एते छुची कवि को माने एते बेसी अभिभूत करदेला कवि को कवि एते बेसी मुग्ध हो गले से अटकी गले सेठी एवं दुख दुर्भाग्यर कथा जे कवि से जो झियोटी जो भाषा रे गाउची माने जो लैंग्वेज से लैंग्वेज को कवि बुझु नांती किछि से कोन गाउची बुझिले हुए तो आउ टिके बेसी भलो कि मन रखि पारंती कि कोन से भाबिकरी से पचारुचंती आमे आज स्टार्ट करथिले सेउठु स्टांजा जे विल नो वन टेल मी व्हाट सी सिंग्स से कोन गाउची दया करी किए कहबो कि ता अपेक्षा जेतोल जेतु सेटा फेड म्यूजिक रे अछि करुण स्वर रे अछि तेनु कवि अनुमान किछि लगैचंती जे एटा एया हेइ पारे से हेइ पारे तेनु से प्रथमे कहउचंती जे से गोटे लॉन्ग माने फार ऑफ थिंग्स रो कथाटे कहउथाइ पारे विगत दिन रो युद्ध विगत दिन रे घटि जाइथिबा कोनोसी गोटे दुःखद घटनार स्मृति से चारण पूर्वक ए दुःख गीतटी को गाउथाइ पारे एबे आसबा में चारटा देखो स्टांजार समरी जमती कहितली जमती प्रोज करा हेतला बे पोएट्री हमें करले ताको हमें प्रोज रे करि के देखैबा प्रोज लाइन रे हबो तो मन को इजी हबो व्हेन यू अटेम्प्ट द क्वेश्चन आंसर्स सो द पोएट फेल्स स्टांजा 5 रे द पोएट फेल्स टू अंडरस्टैंड कवि बुझी पारु नहंती द पोएट फेल्स टू अंडरस्टैंड द थीम ऑफ द गर्ल सॉन्ग थीम कहले सब्जेक्ट मैटर से जो भाषा रे जो लेखा जाईची से कोन गाउची से कथाटी को कवि बुझी पारु नहंती पोएट फेल्स टू अंडरस्टैंड द थीम ऑफ द गर्ल सॉन्ग he asks others to tell him what the girl is singing से अपील करूचंती जदि के अन्य के बुझी परुछ जे को माने भाषा रे जो भाषा रे गाउची से भाषा रे कोन गाउची जदि के जानि परुछ मते कह बट देन ही हिमसेल्फ इमेजिन्स तेनु जेतु के आंसर से पाउ नहंती से से कोन करूचंती निजे इमेजिन करूचंती कल्पना करूचंती अनुमान लगाउचंती गेस करूचंती एया हि थाई पारे से हि थाई पारे तेनु से कोन करूचन देखो देन ही हिमसेल्फ इमेजिन्स दैट इट इज ए सैड सॉन्ग एटा गोटे दुखद गीत अछि कोटा जोटा रिलेटेड टू संपर्कित कहा सहित ना टू सम ओल्ड अनहैप्पी मैटर्स ऑफ द पास्ट और बैटल्स व्हिच वर फॉट लॉन्ग एगो बहुत दिन तले घटी जाइथिबा कोनोसी गोटे युद्ध बा कोनोसी गोटे अनहैप्पी बा असुख घटना दुखद घटनार चित्रटी हेई पारे से गीतरे अछि जहार स्वरटी एते करुण अछि जहा कवि को मुग्ध बा अभिभूत करूछि तमा तो स्टांजा 6 को
The poet guesses that it might refer to, कहले हमें काहू कहबा, it कहा पे यूज हिची song पे. The poet guesses हला अनुमान करबा, तो पूर्वानुमान करिकरी कहबा. The poet guesses that it might refer to some familiar matter, some familiar day to day matter. Day to day कहले दैनंदिन जीवन. Day to day matter हला घटना. तो प्रात्यहिक बा प्रत्येक दिन बा दैनंदिन जीवन रे हमर नीतिदिनिया जीवन रे घटुवा कोनोसी गोटे घटना हे पारे, परिचित घटना, किंतु सेटा रेफर करूथबो कोटा ना. फर्दर ही एप्रिहेंड्स दैट इट माइट बी ऑफ सम नेचुरल कैलामिटी. जेहेतु स्वरटी करुण अछि, अपीलिंग अछि, दुखद अछि, तेणु कवि अनुमान करूचंती हे पारे कोनोसी गोटे प्राकृतिक दुर्विपाक. नेचुरल कैलामिटी हला दुर्विपाक, जेमति बन्या बा जो कोन माने अर्थक्वेक बा भूमिकंप कहबा. तो भूमिकंप बा बन्या बा मरुड़ी एगुड़ा सब नेचुरल प्रकृति होता विपर्य, प्राकृतिक नेचुरल कैलामिटी, लॉस और पेन. कौन से गोटे किसी गोटे प्राकृतिक भाव में हरई क्या प्रिय मनीष को हरई गोटे जंत्रणा जोटा से झीटी सबुदिनिया जीवन में घटुची भोगुची बोली अनुमान करें. कारण सारा क्षेत्र में आउ कई लोक ना, एकुटिया झीटी काटापी बाध्य होची से ये माने से एकुटिया अच्छी समग्र क्षेत्र में आउ कौन जदि से शस्य अमल ऋतु होता अन्य लोक मैंने भी था, किंतु किसी गोटे कंपलसन बाध्यता भाव में से झीटी आसिक बाध्य होची काटापी. किंतु कवि को से कथाटी लगुच सी तार जो एकुटियापन को काटापी जो गीतटी गाँची सी हूँ तो तार प्रत्यहिक जीवन में दैनंदिन जीवन में एवरीडे डे टू डे मैटर बाबद नहीं गाँव थाई पारे, किंतु से कथाटी हूँ से गीतर स्वरटी एकदम कौन अच्छी दुखद अच्छी, सैड अच्छी, पैथेटिक अच्छी बोली कहि परिबा. सो द पोएट सेज व्हाटएवर द थीम ऑफ द सॉन्ग मे बी. कविता पर कहउचंती स्टांजा 7 रे मन को पई. द पोएट सेज कवि कहंती जे बा कवि कहउचंती जे व्हाटएवर द थीम ऑफ द सॉन्ग मे बी. से कवितार स्वरटी थीम टी विषय वस्तुटी जहा हेई थाउ ना काहे की सॉन्ग मे बी, बट इट सीम्स एज इफ हर सॉन्ग हैड नो एंडिंग. एटा लागुची जे सत जेमती से गीतर कौन से अंत ना, अर्थात से गीतटी शेष हम ना, जिते समय पर्यंत से झीटी काम कर से गीतटी गाई चलुव. एमती भी हो पारे से जो इको बा जो प्रतिध्वनित होची समग्र उपत्यकार कवि को लगुच गीतर केबे हुए तो एंड नहीं, नेवर एंडिंग बा असरंती गीत, ये असरंती म्यूजिक एमती चलुव, यार हुए तो शेष हम ना. ही सॉ हर एवं से रास्ता देकी जीवा बेले से कहउचंती आई सॉ हर सिंगिंग व्हाइल रिपिंग द ग्रेन्स बेंडिंग ओवर द सिकल. अर्थात से दा धरिक माने शस्य अमल करुवा समय धान काटुवा समय जो क्रॉप काटुवा समय से सेमती गीत गाउथुवा अवस्था रे मु ताकू देखिछि. Last stanza. So the poet listened to the girl's song. The poet listened to the girl's song, standing there silently. Then he started climbing the hill. The girl's song echoed, pratidhunita hoba, echoed again and again, and in his heart, even though he could hear it no more. जदियो से आको सुनी पारु नथले, किंतु से झीर गीतटी हृदय भितर से कैरी करिकरी नेकरी गले सांगरे धरिकरी गले. एंड इवन दो he could hear it no more, the melodious song of the girl had left an everlasting चिरस्थायी, everlasting impression, चिन्ह स्मृति चिन्ह बा पद चिन्ह गोटे चिरदिन सबुदिने स्मृति रे मन रखिला भलिया धरि रखि पारला भलिया एक्सपीरियंस बा अनुभूति टी कवि नौचंती से झीर जो गीतटी शुणुचंती. कवि कहउचंती से रास्ता पार होकर अतिक्रम कर अच्छी तो से पढ़ाऊँ, किंतु तापर भी से भावुं कौन ना मते ये जो झीर गीतटी शुणिली ये गीतटी मु आउ एबे न शुणिली भी कौन हम ना से जो सुंदर स्वर सबुदिन मो मन भितर मो हृदय मु साइतिकी रखी. तुम बुझिल ये कथाटी. रिपीट द लाइन्स. नेक्स्ट तापर कौन अच्छी देखा क्वेश्चन हमें प्रैक्टिस करबा. एबे is there anyone to answer the poet's question? Is there anyone to answer the poet's question? यही थिले कि कवि को प्रश्न जो थिला, is there anyone to answer the poet's question? कवि जो पचारले will no one tell me, तो से माने कवि से फ्रेज जो यूज करले फर्स्ट स्टांजा आज जहां हमें पढ़वा आरंभ करथिले से is there anyone to answer the poet's question? यही थिले कि कविता हिसाब रे जिबा, इज देयर एनीवन
केही सेठारे कवि को क्वेश्चन रो बा प्रश्न रो उत्तर दवा पई थिले कि एनीवन एनी गेस केही जने ट्राई करी कहबो कि No. नो No, sir. वेरी गुड नो देयर वाज नो वन there was no one to answer the poet's question. Then what does the poet guess? What does the poet guess about the girl's song in 5th stanza? 5 number stanza रे For all and prefer of things better language. authore For all and prefer of things and better language. पूरा लाइन पोएम रो लाइन नहीं हमें प्रोज रे लिखियो पड़बो ना क्वेश्चन रो आंसर टको फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ things राइट वेरी and गुड better language. व्हाट इज मीन्ड बाय अम्बुल्ले एटा में Ordinary song. ordinary song Ordinary song. right. So the poet guesses that the theme of the reaper's song might be about old, unhappy, far off things and about battles that were fought long ago. पूरा sentence रे हमें उत्तर दबा अम्बुल्ले means what is meant by अम्बुल्ले? अम्बुल्ले means a song about ordinary events. Number 4. What does the poet guess about the theme of the reaper's song in the 6th stanza? Natural sorrow. So number stanza re, right? Natural sorrow. Loss or pain. Natural sorrow, loss or pain. पूरा sentence रे कहबा in the 6th stanza the poet guesses the theme to be about some familiar matter like natural sorrow, loss or pain. Which word is used for the young girl in the 7th stanza? Okay, very good. Whose voice has never ending effect? Whose voice? प्रश्न बुझुच प्रश्नटी देख प्रश्नटी होची कहार भॉइस हुज भॉइस हैज नेवर एंडिंग इफेक्ट कहार स्वरर अंत नथिला भॉइस कह जाय द मैडन्स भॉइस हैज नेवर एंडिंग इफेक्ट देन व्हाई डज द पोएट बिकम मोशनलेस एंड स्टिल व्हाई डज द पोएट बिकम मोशनलेस एंड स्टिल कवि कहीं मोशनलेस गतिहीन बा स्थिर हो गले कहीं अटकी गले आंसर कौन लिखा है देखो द पोएट डज नॉट वांट टू डिस्टर्ब द गर्ल से झीटी को से डिस्टर्ब करने को चाहू नथिले कारण से भाबिले जदि से झीटी कोनोसी बाटे डिस्टर्ब हो जिवो ताले कोन हबो से हुए तो से गीतटी आ सुनिबा को से जो सुंदर स्वरटी से हुए तो सुनी परिबे नै काइन से बंद कर दे पारे से झीटी गीत गाइबा बंद कर दे पारे से पई द पोएट does not want to disturb the girl, so he becomes motionless and still to listen to the girl's song. से झीर गीतटी को आउ टिके भल भाव रे अधिक सुंदर भाव रे सुनी परिबा पई कवि कोन कले सेठी मोशनलेस स्थिर भाव रे ठिया हेले कोन अटकीबा को चाहिले नै त माने द पोएट डजंट वांट टू डिस्टर्ब द गर्ल से झियो को डिस्टर्ब करे चाहिले नै कारण डिस्टर्ब कर देले काले से झियोटी गीत गाइबा बंद कर दो नेक्स्ट क्वेश्चन को सिबा वेयर डज द पोएट कैरी द म्यूजिक Where does the poet carry the music? In heart. Kahar heart? Kahar heart? Poet's heart. Poet's heart. So in my heart अच्छी my जगह में कौन करी परिवा आंसर लिखले बेल को in his heart the poet carries the music. Does carry थिले आंसर कला बेल को हम कौन करिबा carries करिबा कारण क्वेश्चन रे कौन अच्छी does और carry अच्छी so the poet carries the music in his heart. कवि से सुंदर म्यूजिक को तांको निज हृदय रे धारण कले नेइकरी गले long after it was heard no more what does it refer here प्रश्नटी बुझी परुछ
long after it was heard no more. And what does it, এই जो লাইন ଅଛି long after it was heard no more poem ରେ ଅଛି, ସେଇଥିରେ it ଶବ୍ଦଟି କାହାକୁ ବୁଝଉଛି? long after it was heard no more ଏଥିରେ it ଟା କାହାକୁ ବୁଝେଇବ? এই লাইনটা poem ରେ ଅଛି ନା? Girls song. Right. The girls song. Next देखिबा, find out the rhyming words. The rhyming words हमें आज sings rhyming words कहले बुझुछ? जदि में ज्योति कहूची परस्पर पद पडुथबा शब्द जेमति कहबा, sings संगरे मेलो खाउथबा शब्द पोएम रे यूज हेतिबो, जेमति गोटे एग्जांपल लिया जाऊ, फ्लो संगरे स्लो, ए बे पेन गेन, जेमति का पोएम रे यूज हेतिबा शब्द में नबा sings फ्लो ले पेन एंडिंग स्टील बोर्ड। ए पई पोएम रे यूज हेतिबा शब्द माने खोजी परिबा, sings पई विंग अछि पोएम रे व्यवहार हेतिबा शब्द हेले चलिबो। ए जो शब्द माने हमें राइमिंग वर्ड नबा सेटा जो समय रे जहा पई क्वेश्चन कर हेति, त पोएम बेस रे क्वेश्चन कर हेति, जो वर्ड गुडा को पोएम रे व्यवहार हेतिबो ताको हमें देखिबा। द म्यूजिक इन माय हार्ट आई बोर, देन इट वाज हार्ड नो मोर, तेन बोर और मोर दुईटा जाक पद कोठी व्यवहार हेछि से कविता रे अछि, सेई भलिया शब्द माने हमें बाछिबा। सिंग्स थिंग्स ओल्ड फार ऑफ थिंग्स अछि, फ्लो एगो लॉन्ग एगो शब्दटी से पोएम रे अछि, ले पई हमें डे नबा, देन पेन पेन पई अगेन, औ एंडिंग एंडिंग संगरे कविता रे व्यवहार हेतिबा शब्द जोटा पद पडुथबो सेटा हला कोन? बेंडिंग बेंडिंग ओवर द सिकल अछि, एंडिंग संगरे बेंडिंग स्टील हिल। नाउ ओपन योर बुक्स, तमे तो निज निज बही मान पाखु जाओ, बहीटा देखो एवं याको फिल अप करो। यार आंसर दिया जिवो नाही, यार आंसर प्रोवाइड हबो नाही, तमे निजे एटाको करिकरी देखिबो, फिल इन द ब्लैंक्स विथ एप्रोप्रिएट वर्ड्स फ्रॉम द पोएम। जदि के मन रखिछ भलो कथा, जदि मने नाही ताहले यू कैन रेफर टू योर बुक्स, तमे तुम निज निजर बही मान को रेफर करि परिबो, बहीटाको देखि परिबा। Will no one tell me what she sings? Perhaps perhaps परे को वर्ड अछि? Plaintive numbers. Plaintive Right. numbers. Plaintive numbers, flow, Numbers. or old, unhappy, तापर कोन अछि? नेक्स्ट एठी 2 नंबर रे हम कोन लगी परिबा? Far off. Far off things. Far off. Far off, very good, very good. Then अरे नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन, Battles. Battles. बैटल या बैटल्स? And battles long ago. बैटल अछि कि बैटल्स अछि? Battles. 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 Then what is the meaning of the word battle? Battle रो माने कोन? Battle रो मीनिंग की कहबो? battle रो मीनिंग युद्ध. तो युद्ध को इंग्लिश रे आ गोटे कोन वर्ड कुहो? आ गोटे इंग्लिश वर्ड कोन कुहो? युद्ध पई हमें व्यवहार करतबा कॉमन इंग्लिश वर्ड वार। वेरी गुड। नेक्स्ट स्टांजा को जीवा, और इज इट, अच्छा एटा केते नंबर स्टांजा कहलो? ए जो ऊपर लिखा है ब्लैक में, एटा केते केते नंबर स्टांजा? 5 number. 5. नंबर 5। वेरी गुड। आदिर Five. स्टांजा नंबर 5 स्टांजा। अच्छा तळोटा जोटा रेड लेटर रे लिखा है सेटा केते नंबर स्टांजा? 6. 6. Stanza 6. तो एबे स्टांजा 6 को जाओ एवं से फिल अप करो सेटा। और इज इट सम मोर? Humble. Or is it some more humbly? Humble, not humble. it is silent haba, humbly. Familiar. Familiar matter of today. Familiar. Some natural sorrow, Loss or pain. loss or pain. Sorrow, Very good. loss. Loss or pain. Very good, very good. Loss. Then that has been, or Loss or pain. that has been or maybe, again ସେଥିରେ କିଛି days ନାହିଁ, right? Okay, now today's task,